हेलो दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि ब्राज़ील और अमेज़न के जंगलों में हर रोज़ शाम 4 बजे बारिश होती है। पर ऐसा क्यों होता है, बहुत लोग नहीं जानते हैं। तो आज मैं बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। ब्राज़ील और अमेज़न के जंगल इक्वेटर पर स्थित हैं, जहां धूप बहुत कड़क पड़ती है और पानी बहुत ज़्यादा वाष्प बनकर ऊपर उठता है और वाष्प ठंडा होकर बारिश में बदल जाता है। ऐसे ही फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल एक्सप्लोरर एस्टमार को सब्सक्राइब करें।